बसमर मेरा नाम डॉक्टर इमाद रशीद है लंपी स्किन डिज़ीज़ के कंट्रोल के बारे में बात करेंगे कि हमने लंपी स्किन डिज़ीज़ को कैसे कंट्रोल करना है तो इसके लिए जो वेक्टर हैं सबसे पहले उनको आपने तदारक करना है वेक्टर में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं मक्खी मच्छर और चिचड़ जिसे टिक्स कहते हैं तो इसके लिए आपने क्या करना है कि आपका जो फार्म है उसके ऊपर पानी को खड़ा नहीं होने देना किसी जगह पे अगर गोबर पड़ा है तो उसका आपने तदारो करना है और आपने वहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के स्प्रे करनी है तो मक्खी के लिए आप जो साइपर मैथरीन है उसका इस्तेमाल करें साइपर मैथरीन जानवरों में इकोफ्लीज के नाम से मिलती है ये आपने एक एम एल दवाई एक लीटर पानी के अंदर छिड़क के मिला के तो आपने ये स्प्रे कर देना है इससे ना सिर्फ मक्खी कम हो जाएगी बल्कि इसके साथ जो चिचड़ हैं वो भी कम हो जाएंगे याद रहे कि अगर आपने चिचड़ों के लिए स्प्रे करना है तो उसके लिए जो बेहतरीन टाइम है वो रात का है आप दिन के टाइम अगर स्प्रे करेंगे तो उसका चिचड़ों से फ़र्क नहीं पड़ेगा लिहाजा बेहतर है कि आप चिचड़ों के लिए जो स्प्रे करें वो रात के टाइम स्प्रे करें इशा के बाद साइपर से भी बेहतर एक और दवाई आती है उसका नाम है फिप्रोनिल ये एक्टिव इन्ग्रीडियन है और रीजेंट के नाम से ये मिल जाएगी तो इसको आपने जो ऊपर रिकमेंड किया गया है उतनी पानी के अंदर मिला के तो इसका आप स्प्रे करें ये ना सिर्फ सेफ है बल्कि ये लंबे अरसे तक प्रोटेक्शन भी देती है मक्खी के तदारों के लिए एक और जो नुस्खा है उसको नोट कर लें कि आपने पर्सन की बोरी लेनी है उसको एक आध दिन पानी के अंदर भिगो देना है ताकि उसमें नमी आ जाए उसके बाद आपने क्या करना है कि चार लीटर चीनी का शीरा बना लें थोड़ा सा इसमें खुशबू के लिए गुड़ शामिल कर लें और इसके अंदर एक पेस्टिसाइड आती है क्लोप्रेड ये वाइट फ्लाई कंट्रोल करने के लिए यूज़ की जाती है इस दवाई को आपने 50 एम इस चीनी वाले शीरे के अंदर मिला देना मिलाने के बाद जो पर्सन वाली बोरी है उसके ऊपर आपने इसको रख देना है और जहाँ पे आप समझते हैं कि मक्खी ज़्यादा है वहाँ पे आपने इसको नीचे प्लास्टिक की शीट बिछा के ऊपर पटसन की बोरी रखनी है और ऊपर आपने ये दवाई वाला शीरा डाल देना है। मक्खी आएगी चूसेगी और मर जाएगी मक्खी जो है ये ज़्यादातर मिल्किंग पार्लर में होती है जहाँ पे चुवाई की जाती है वहाँ पे ज़्यादा होती है तो आप ये बोरी वहाँ पे रख सकते हैं लेकिन अगर आपके पास छोटे बच्चे हैं काव्ज़ हैं वो लीक करने का ख़तरा है चूसने का खतरा है तो फिर आप इसी शीरे को पेप्सी की जो बोतल आती है उसको दो साइडों से काट के तो उसके अंदर ये शीरा मिला दें मक्खी आएगी चूसेगी और इससे मर जाएगी मच्छरों के लिए जो भी स्प्रे आपके पास अवेलेबल है वो आप करें और पानी को आपने खड़ा नहीं होने देने ये दो बातें होगी तीसरी बात आपने क्या करनी है कि जानवरों के ऊपर आपने ये जो ऐसा प्रिपरेशन बनानी है ऐसा फार्मूला बनाना है कि जिससे जो जानवर के ऊपर मक्खी मच्छर ना बने आए यानी फ्लाई रिपेलेंट बनाना है तो उसका नुस्खा है कि आप एक किलो नीम के पत्ते लें उसको पानी के अंदर उबाल लें उबालने के बाद पत्ते निकाल दें और जो बाकी पानी बचेगा उस पानी के अंदर आ, सरसों का तेल मिला के दोबारा गर्म करें इतना गर्म करना है कि पानी उसका उड़ जाए और बाकी पीछे जो बच जाएगा वो तेल होगा तो ये नीम का तेल है इस नीम के तेल के अंदर आप 100 एम एल तारपीन का तेल मिला लें ये तेल मिलाने के बाद आप जानवर के ऊपर इसको माल लें किसी कपड़े के साथ तो इससे मक्खी मच्छर नहीं बैठेगा मज़ीद आप क्या कर सकते हैं कि आ, सैगावान या नैगावान आती है इसका जानवर के ऊपर दूसरे तीसरे दिन स्प्रे कर सकते हैं और आपने जो जानवर पॉजिटिव होंगे जिन जानवरों को लम्पी स्किन डिजीज़ आ जाएगी उनको आपने अलग कर लेना है और जो जानवर आपके सेहतमंद हैं उनको आपने अलग कर लेना है तो ये जो नुस्खा मैंने आपको तेल वाला बताया है ये नुस्ख़ा दोनों जानवरों के ऊपर इस्तेमाल किया जा सकता है ताकि जो तंदुरुस्त जानवर हैं उनको मच्छर ना काटे और जो बीमार जानवर हैं उनको भी मच्छर ना काटे याद रहे कि मक्खी और मच्छर जो मुतासरा जानवर हैं इनको काट के जो खून हासिल करेंगे वो जब बीमार तंदरुस्त जानवरों को ये खून लगाएंगे तो उससे ये बीमारी फैलती है तो ये बीमारी वेक्टर की वजह से फैलती है ज़्यादातर इसके अलावा अगर जानवर एक खुरली से खा रहा है और बीमार जानवर का जो थूक है वो अगर किसी चारे को लग गया और तंदुरुस्त जानवर ने वो खाया तो इस वजह से भी बीमारी फैल सकती है लिहाज़ा जो बीमार जानवर हैं उनको आपने अपने शेड से एक अलग जगह पर रख देना है याद रहे कि ये बीमारी हवा के ज़रिए नहीं फैलती ये बीमारी वेक्टर के ज़रिए फैलती है यानी मक्खी मच्छर और चिचड़ के ज़रिए तो इस बातों का ख्याल रखते हुए आप अपने फॉर्म पर हिफाजती इकदाम करें तो ये कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगा तो इन इकदाम से आप अपने जानवरों को इस महलिक बीमारी से बचा सकते हैं अल्लाह ताला आपका नासिर हो और अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और हमें इस बीमारी से जल्द अज़ जल्द निकलने में मदद करे